सर क्या हाल चाल तुम्हारे? अभी एक बॉक्स बाकी था। सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो क्या हाल चाल तुम्हारा? तो बेसिकली आज फिर से हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो जाइए फर्स्ट पार्ट देखो। उसमें मैंने हेडफोन का अनबॉक्स किया था और वो हेडफोन है लॉजिटेक G 435 का। और अभी हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं। वेट, मैं बोलता नहीं भाई, मैं करके दिखाता हूँ, ठीक है? समझ रहे हो? समझ रहे हो तुम? ज्यादा ना समझो। सो अभी मेरे पास दो चीज जिसका मैं अनबॉक्स करने जा रहा हूं, और वो दो चीज क्या है मैं तुम्हें बताता हूं। थोड़ी देर में सब्र रखो यार। सब्र नाम का तुम्हारे अंदर चीज नहीं है। चलो शुरू करते हैं। तो बेसिकली हाँ रेड ड्रैगन का कीबोर्ड। ये एक RGB गेमिंग ईयरबड है जिसे मैकेनिकल भी बोलते हैं, मैकेनिकल गेमिंग ईयरबड या मैकेनिकल कीबोर्ड, जिसका आप टच करते के साथ ना बहुत क्विक रिस्पॉन्ड होता है। ये बेसिकली गेमिंग के लिए ही बना हुआ है। और ये क्या है, ये मैं ऊपर का एंगल जब शूट होगा तो मैं बताऊंगा, ठीक है? तो पहले मैं इसका अनबॉक्स करता हूँ, उसके बाद कीबोर्ड करता हूँ। क्या बोलते हो? तो चलो शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले चैनल पे नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, और पार्ट 3 मिस मत करना। और पार्ट 1 ऊपर आई बटन में दिख जाएगा, जाओ देखो, मजे करो यार। मतलब चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करो। चैनल मोनेटाइज करना, पैसा कमाना, ये सब कौन देगा? कितना दिन से अपना पेट से काट कर करूंगा ये सब, ठीक है? मतलब पेट काट के नहीं, भैया पतला भैया का पेट काट काट के कर रहा हूँ ये सब। क्या कर लो भाई, जल्दी करो। चलो शुरू करते हैं। सो अभी हमारे पास दो चीज़ है जिसका हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं, लेकिन पहले हम करेंगे इसका। क्या है वो मैं आपको बताता हूँ थोड़ी देर में। मतलब इसको पहले अनबॉक्स करते हैं, दिखाते हैं अभी जस्ट। और इसका प्राइस मेरे को समथिंग पड़ा था 500। सो आप लिंक पे जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाओ वहाँ से डाउनलोड जल्दी से परचेज कर लो। बहुत मज़ेदार चीज़ है। और ये है बेसिकली एक माउस पैड। आई नो मेरे पास माउस पैड पहले से था, बट वो थोड़ा छोटा पड़ रहा था। और ये सब वीडियो मेरे अगर पापा चाहे भैया देखेंगे ना, कतई लथेर के मारेंगे मेरे को, बता रहे हैं, ठीक है? चलो इसको फाड़ते हैं पहले, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे तुम्हारा। जल्दी जल्दी रिव्यू करते हैं, रिव्यू नहीं अनबॉक्स करते हैं। रिव्यू तुम लोग देख लेना, बहुत सारे यूट्यूब पे भरा पड़ा है। सब कुछ हम ही करेंगे तो बाकी सब लोग क्या करेगा? तो बेसिकली ये रेड गियर का ही है, रेड ड्रैगन का। और ये बहुत ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है, स्मूथ है। थोड़ा सा बड़ा उस वाले से, वो वाला का थोड़ा ख़राब हो चुका था, और ख़राब नहीं हुआ था, मेरा थोड़ा फोकासी हो गया था। बट ये थोड़ा सस्ता था इसलिए मैं ले लिया, काफ़ी अच्छा दिख रहा था। तो बेसिकली इस पर हम कीबोर्ड और माउस रख सकते हैं। इसमें RGB वेरिएंट भी आता है, आप चाहोगे तो जाकर ले सकते हो, उसका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बट ये मुझे जो T लिखा हुआ था ना, और ये जो ऐसे मैकेनिज्म वाला, मैकेनिकल क्या बोलते हैं इसको, जो भी बोलते हैं, मैकेनिज्म जो भी, तो ये मेरे को काफ़ी अच्छा लगा था। तो अभी हम चलते हैं कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं उसमें क्या मिलता है। बेसिकली मेरा कीबोर्ड भी जो है वो काफ़ी अच्छा है। सो 2 मिनट। सो ये रहा हमारा कीबोर्ड। कीबोर्ड में है RGB, दूसरा है डस्ट प्रूफ रेड। वो मेरे को नहीं पता है। देखो जैसे कि मैं बोला था हाई स्पीड, मैं बोला था जैसे तुम वैलो खेल रहे हो, W प्रेस किया, D प्रेस किया, टक से बंदा D राइट आ जाएगा, A प्रेस करोगे टक से बंदा लेफ्ट आ जाएगा। तो ऐसा काम करता है ये वाला थोड़ा। प्लस हाई कंट्रोल, हाई रिज्यूम, ये सब ठीक ठाक है। अनबॉक्सिंग करते हैं। ज़्यादा देखो नॉलेज वॉलेज तो है नहीं। और इसका प्राइस मेरे को कुछ पड़ा है, इसका भी 3000 नहीं 4000 समथिंग पड़ा है। तो लिंक होगा डिस्क्रिप्शन में, जाओ जल्दी से परचेज करना, जल्दी परचेज कर लो। और अभी चलते हैं इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। इससे पार्ट 1 अगर आपने नहीं देखा है तो वो है लॉजिटेक का ये हेडफोन। जाओ ऊपर लिंक डिस्क्रिप्शन लिंक है, जाओ देख लो जल्दी से। और मैं विश्वास करूँगा कि जैसा लॉजिटेक था वैसा इसमें ना हो, क्योंकि वो खुलते के साथ ख़त्म हो गया था। इसमें एटलीस्ट थोड़ा बहुत कुछ तो हो, थोड़ा बहुत। भाई पैकेजिंग तो है भाई, तेरी खर्चा तो किए हैं पैकेजिंग में लोग, देख रहे हो विनोद, पैकेजिंग में खर्चा तो हुआ है। ओके भाई, कुछ ज़्यादा सेक्सी लग रहा है ये तो, मैं बिलीव करो। और एक और चीज़ मैं बता रहा हूँ, ये काफ़ी भारी है। खैर इस पर हम बाद में आते हैं, पहले देखो इसमें क्या क्या है। ये तो है बटन रिमूवर, लाइक इसको क्लिप करके ऐसे उखाड़ सकते हो बटन को।
ये है शायद चार्जिंग के लिए। और ये क्या है मेरे को ये देखना है। अरे जादूगर। ओके, तो ये कुछ है, ये क्या है मेरे को नहीं पता, कर लेना। और ये चीज़ किसको याद है? हैं? देख रहे हो विनोद, क्या मिल गया है हमको, है विनोद? चलो ठीक है, इसको रखते हैं साइड में और इनको बंद कर देते हैं और इनको उठाकर बाय द पैकेजिंग 100 आउट ऑफ 110, ठीक है, पैकेजिंग बेस्ट है। लेकिन एक और चीज़ बेस्ट है, इसका वेट बहुत भारी है भाई, मतलब जितना कीबोर्ड का होना चाहिए उससे कहीं ज़्यादा भारी है। और कितना छोटा सा कीबोर्ड है, बित्ती सा कीबोर्ड है। सिंपली आप इसमें देखो, ये इसमें ना एक और चीज़, जैसे कि आप गेमिंग करते हो तो उसमें ना आपको वो क्लिकेबल साउंड आना चाहिए, जो देखो ये, तो ये साउंड आना मस्ट है। अगर ये साउंड नहीं आएगा तो आपको गेमिंग मज़ा नहीं आएगा। लेकिन आपको डिफरेंस पता चलेगा जब आप बटन को क्लिक कर रहे हो, और मैं जब अपने बटन को क्लिक करता हूँ डिफरेंस पता चलता है। तभी मिलते हैं फ्रंट व्यू से, ठीक है। सो अब बात कर लेते हैं इस कीबोर्ड का कुछ फीचर्स के बारे में। सबसे पहला फीचर है ये मैकेनिकल है, जिससे आप बहुत अच्छा अपना गेमिंग कर सकते हो। सेकंड, इसका आप टच देखो, एज कम्पेयर टू अगर मैं इसका देखूं तो ये काफ़ी हार्ड प्रेस होता है, बट क्योंकि ये मैकेनिकल है और इसमें रेड डस्ट प्रूफ है तो ये और प्यारा लगता है, और प्यारा बहुत क्लिकेबल है। थर्ड चीज़ RGB है, जो कि बहुत ज़्यादा पसंद है। फोर्थ, इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत स्ट्रॉन्ग है। आई नो कि अब आप इस पर कबड्डी नहीं खेलोगे, बट फिर भी सपोज आज वायरलेस है, कभी भी यहाँ से गिर जाएगा तो आपको वहाँ पर एक स्टेबिलिटी चाहिए होगी, टूटे ना, तो आई गेस ना टूटे, ठीक है। फोर्थ चीज वायरलेस है, देखो। और क्या चाहिए, देखो मैं सामने दिखा रहा हूँ, सब कुछ सामने दिखा रहा हूँ, कुछ पीछे नहीं है। फिफ्थ चीज अंडर 5000 के अंदर है, अंदर 5000 के अंदर मिलना मुश्किल है। मैं ट्राई किया लॉजिटेक का, बहुत एक्सपेंसिव था, ये मुझे बहुत इजी दिया था। अगर मैं इसमें देखूँ तो इसमें मैं वायरलेस भी यूज़ कर सकता हूँ और विथ वायर का, टाइप सी का अब वायर है, और उसके जस्ट बगल में आपको बटन दिख जाएगा ऑन ऑफ का, और उसके जस्ट बगल में एक छोटा सा इंडिकेटर है जहाँ पर आपको ये बैटरी हेल्थ बताएगा। अब इसका बैटरी लाइफ पे आते हैं, 30 आवर्स चलने वाला है, फुल चार्ज के बाद 30 आवर्स। अब तुम कैलकुलेट कर लो कितना दिन होता है, एक दिन तो मिनिमम चलेगा अगर 24 आवर यूज करोगे तो, मतलब ये बहुत है भाई। 24 आवर, एक दिन में क्या बोल रहा हूँ, ये मिनिमम बहुत ज्यादा यूज कर रहे हो तो 1 वीक तो चलने वाला है। तो 5 फीचर्स के साथ RGB, वायरलेस, मैकेनिकल, देन आपको अंडर 5000 इतना कुछ मिल रहा है, अच्छा बिल्ड क्वालिटी मिल रहा है। मैं बोल रहा हूँ वर्थ इट है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाओ जाके डाउनलोड कर लो, सॉरी जाओ जाकर के परचेज कर लो। और इसका सबसे बेस्ट चीज़ क्या है, ये वायरलेस है और गेमिंग मैकेनिकल के लिए, मैकेनिकल बेसिकली बना ही हुआ है गेमिंग के लिए। गेमिंग अगर आप कीबोर्ड सर्च करोगे तो मैकेनिकल कीबोर्ड्स ही दिखाएंगे। लॉजिटेक का बहुत महंगा है, तो मैं सोचा इसका ही ले लेता हूँ, ज़्यादा बेटर है, ठीक है। सो गाइस, कैसा लगा आपको ये वीडियो? प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर अच्छा लगा होगा तो। कुछ और डाउट होगा तो आप मेरे से लाइव स्ट्रीम में या फिर कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। मिलते हैं आप सबसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट एंड टेक केयर। Get up in the morning, gotta ring a time, man.